Hello everyone, welcome back again. I am Professor Salim Mulla from PG Mose College of Engineering, Wagholi, Pune. In the last video lecture, we were seen about how to calculate the maximum bending stress for T section. If you have not seen that video, you can see in my playlist. Now today, we will learn about how to calculate the same thing, that is the bending stress in tension and in compression, okay, for this type of the particular section. Now, such type of the example is asked frequently. Now, this example is asked in May 2019 for 6 marks. So, please, first of all, read the example carefully, okay? What is given, note it down, and then try to solve this example step by step, okay? Let us see the example first. Maximum bending moment of simply supported beam is 25 kilonewton meter. Now the bending moment, that is the maximum bending moment, is given here, 25 kilonewton meter. The cross section of the beam is given like this, okay, as shown in figure, and then they ask the maximum bending stress in tension and in compression, okay. Now the example is given like this. The cross section is given rectangular. Now here you can see this is a external dimension, 100 mm, okay, 100 mm by 60 mm, you can see 20 20 20, okay. Now here one hollow circular is given here, one hollow section is given here having dimensions 20 by 20, okay. Agar yahan pe aapne dekha to yahan pe bhi 20 hai aur ye bhi 20 hai, to ye square section hai jo bottom part pe diya hai, okay, and it is about 60 mm from top of the beam. Okay, so one rectangular section is given 100 by 60 mm, and another square section is also given, and which is hollow part, that is 20 by 20 mm. Okay, now the simply supported beam is given here and directly 25 kilonewton meter bending moment is given here. Okay, so try to solve this example. First of all, note down the given data. What is given? Bending moment 25 kilonewton meter, convert it into newton mm. Now listen, it is very important, okay. We will find the maximum bending stress in newton per mm square, so that whatever the example, whatever the units given in the example, you need to convert in newton and mm. Now what we need to find, we need to find bending stress in tension. We will define it as a sigma t, and bending stress in compression, that is a sigma c, okay. Now by observing the figure, okay, now by observing the figure, you can say here, redraw this diagram, okay. Whatever the diagram is given, jo bhi diagram aapko pehle diya gaya hota hai usko pehle redraw kariye, okay. Now here the example is the diagram is given like this. Consider horizontal dimension capital B, vertical dimension for external capital D, okay, then internal small b and small d, okay. Here you can note down the dimension separately, and first of all you have to find, ab yahan pe hame sabse pehle kya find out karna hota hai, position of neutral axis above from bottom section se determine kare ya टॉप से करें, ओके, याद रखें सबसे पहले हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना होता है वाई बार. वाई बार का मतलब क्या होता है? पोजीशन ऑफ न्यूट्रल एक्सिस अबाव और पोजीशन ऑफ न्यूट्रल एक्सिस फ्रॉम द बॉटम. अब यहाँ पे हमने बॉटम पे कंसीडर किया है, यू कैन आल्सो कंसीडर फ्रॉम टॉप, ठीक है. देन फर्स्ट वी नीड टू कैलकुलेट द वाई बार. अब वाई बार के लिए फॉर्मूला क्या होता है? ए वन वाई वन प्लस ए टू वाई टू डिवाइडेड बाई ए वन प्लस ए टू, ओके. अब यहाँ पे याद रखिए, इस टाइप के सेक्शन में क्या है, यहाँ पे ये वाला पार्ट हॉलो है, तो ये एरिया हम क्या करेंगे? सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है. मतलब बड़े वाले एरिया में से छोटा वाला एरिया हम क्या करेंगे? सब्ट्रैक्ट करेंगे. तो याद रखिए, यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड ए वन, दैट इज़ द एरिया ऑफ. अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, फर्स्ट जो ये वाला पार्ट है एक्सटर्नल, उसका एरिया फाइंड आउट करेंगे, दैट इज़ बी इंटू डी, ठीक है. अब ये प्रीवियस सेक्शन में यहाँ पे फाइंड आउट किया है हमने. ए वन वी बी द एरिया ऑफ एक्सटर्नल फिगर, बी इंटू डी, दैट इज़ द 6000 mm स्क्वेयर, ओके. एंड देन अगेन यू नीड टू फाइंड द एरिया ऑफ स्क्वेयर
ओके विच इज़ हॉलो, दैट इज द ए टू 20 into 20। तब यहाँ पे ए वन एंड ए टू हमने फाइंड आउट किया। देन वी नीड टू फाइंड द पोजिशन ऑफ सेंट्रोइडल एक्सिस और न्यूट्रल एक्सिस ऑफ इंडिविजुअल पार्ट्स। अब यहाँ पे याद रखें वाई बार कैलकुलेट करने के लिए हमें वाई वन और वाई टू कैलकुलेट करना पड़ेगा। अब वाई वन क्या होता है, हमने क्या कंसिडर किया कि एक पर्टिकुलर बॉटम सेक्शन कंसिडर किया, यहाँ से इस पूरे रेक्टेंगुलर सेक्शन का, ठीक है, हाफ पार्ट यहाँ से यहाँ तक कितना होता है, हमने क्या कंसिडर किया वाई वन कंसिडर किया, ओके। और वाई वन क्या होता है, डी बाई टू होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट पार्ट कौन सा है, ये वाला पार्ट है, तो ये यहाँ से बॉटम से ये कितना पार्ट होगा, ये वाला 20 पार्ट है, प्रीवियस फिगर में देख सकते हैं, और यहाँ इसका सेंटर, तो ये कितना हो गया डी बाई टू। तो यहाँ पे वाई वन की वैल्यू, वाई टू की वैल्यू क्या होगी, व्हाट इज़ वाई टू, वाई टू बिकम्स 20 प्लस स्मॉल डी बाई टू, ओके। स्मॉल डी बाई टू क्या है, 20 है। तो यहाँ पे हम वाई वन को फाइंड आउट किंग करेंगे, डी बाई टू 100 बाई टू डेट इज 50 एंड वाई टू 20 प्लस डी बाई टू दैट इज 30 mm, ओके। इसको समझ ले कि वाई वन और वाई टू क्या रहता है, इट इज़ अ पर्टिकुलर बॉटम, जो भी हम सेक्शन कंसिडर करेंगे वहाँ से उस पर्टिकुलर डायमेंशन, पर्टिकुलर फिगर का सेंटर का डिस्टेंस कितना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कंसिडर किया था इस पर्टिकुलर सेक्शन का यहाँ तक डी बाई टू होता है, तो ये यह हो गया वाई वन, और यहाँ से इस सेक्शन का यहाँ से का डिस्टेंस क्या होता है 20 प्लस डी बाई टू, ओके। तो ये हर एक फिगर में आपको करना है वाई वन एंड वाई टू फाइंड आउट करने के लिए। तो वाई वन वाई टू फाइंड आउट हो गया। अब यहाँ पे वाई बार हमने क्या करना है, फाइंड आउट करना है। बस यहाँ पे याद रखें अंदर वाला पार्ट जो है वो हॉलो है, इसलिए हम क्या करेंगे ए टू वाई टू को माइनस करेंगे। सो इन दिस केस वाई बार बिकम्स ए वन वाई वन माइनस ए टू वाई टू डिवाइडेड बाई ए वन माइनस ए टू, ओके। लिसन केयरफुली, माइनस है यहाँ पे, ठीक है। देन वाई बार यू विल बी गेट बाई यूजिंग दिस फार्मूला 51.43 mm, इसको याद रखें। देन वी विल नीड टू फाइंड द मोमेंट ऑफ इनर्शिया। अब यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, एक है रेक्टेंगुलर सेक्शन और एक है स्क्वेयर सेक्शन, ठीक है। स्क्वेयर सेक्शन हॉलो है, तो हम क्या करेंगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया दोनों का सेपरेटली फाइंड आउट करेंगे, और उसमें से हम क्या करेंगे रेक्टेंगुलर मोमेंट ऑफ सेक्शन में से स्क्वेयर वाला मोमेंट ऑफ इनर्शिया माइनस करेंगे। तो टोटल ओवरऑल कितना है, आई इज इक्वल टू मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ रेक्टेंगुलर सेक्शन माइनस मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ आई स्क्वेयर, ठीक है। तो यहाँ पे आई एक्स एक्स वन माइनस आई एक्स एक्स टू हो जाएगा, याद रखें। सो आई एक्स एक्स वन कैसे फाइंड आउट करेंगे, आई जी वन प्लस ए वन एच वन स्क्वेयर। आई जी वन मतलब क्या होता है कि पर्टिकुलर रेक्टेंगुलर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया। अब रेक्टेंगुलर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, ये अगर बी हो गया और ये डी हो गया, तो यहाँ पे डायरेक्टली बी डी क्यूब अपॉन 12, ये आई जी वन होता है। ए वन मतलब क्या, ए वन का मतलब होता है एरिया ऑफ सेक्शन वन। अब रेक्टेंगुलर सेक्शन है ए वन, तो वो डायरेक्टली आएगा। अब एच वन का मतलब क्या होता है, एच वन का मतलब होता है कि पर्टिकुलर सेक्शन का जो भी डिस्टेंस होता है, एच वन का मतलब क्या होता है कि अगर हमने यहाँ पे फाइंड आउट किया एच वन, तो यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक ये वाला डिस्टेंस कितना है, कंसिडर करें कि ये वाला डिस्टेंस वाई वन है, तो एच वन क्या होता है वाई बार माइनस वाई वन करेंगे हम, और ये वाला डिस्टेंस कितना है वाई टू है, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा वाई बार में से हम क्या करेंगे वाई टू को माइनस करेंगे, ओके। तो इन दिस वे ये हो गया एच टू इस केस में, सेकंड वाले फिगर में स्क्वायर में, और ये हो गया रेक्टेंगुलर सेक्शन में वाई वन एच वन, ठीक है। सो इन दिस वे वी विल कैलकुलेट एच वन एंड एच टू। अब ये यहाँ पे एच वन स्क्वेयर है, तो ये डायरेक्टली यहाँ पे वाई बार माइनस वाई वन स्क्वेयर करेंगे, और डायरेक्टली हम जो भी वैल्यूज़ दिए हुए हैं उसको फाइंड आउट करेंगे, और आई एक्स एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे इन mm रेस टू फोर में। तो यहाँ पे इतनी वैल्यू आ गई। सिमिलरली आई एक्स एक्स टू फाइंड आउट करेंगे, आई जी टू प्लस ए टू एच टू स्क्वेयर। एच टू क्या होता है वाई बार माइनस वाई टू। अब ये वाई बार माइनस वाई टू या वाई टू माइनस वाई बार, इट डिपेंड्स अपॉन द कंडीशन, कहाँ पे कितना डिस्टेंस है इसके ऊपर डिपेंड होता है, ठीक है। तो पहले वाली वैल्यू मैक्सिमम होती है, सेकेंडरी वैल्यू मिनिमम होती है, तो याद रखें। तो इसको हम क्या करेंगे बी डी क्यूब अपॉन 12 प्लस ए टू इंटू ब्रैकेट वाई बार माइनस वाई टू कैलकुलेशन किया, तो यहाँ पे 0.197 इंटू 10 रेस टू 6 mm रेस टू 4 है। देन आई एक्स एक्स बिकम्स, फॉर्मूला है आई एक्स एक्स वन माइनस आई एक्स एक्स टू, पुट दैट वैल्यूज एंड यू विल गेट द वैल्यूज ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ ओवरऑल सेक्शन, ओके। दैट इज 4.926 इंटू 10 रेस टू 6 mm रेस टू 4। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टर्म है कि स्ट्रेसेस इन बीम। स्ट्रेसेस इन बीम यहाँ पे फाइंड आउट करना है टेंसाइल स्ट्रेस एंड
टेंसाइल कंप्रेसिव स्ट्रेस। अब यहाँ पे फ्लेक्चरल फार्मूला है एम अपॉन आई इज इक्वल टू सिग्मा अपॉन वाई, तो इसके ज़रिए से हमें क्या करना है, सिर्फ सिग्मा को कन्वर्ट करता है सिग्मा सी में या सिग्मा टी में, ठीक है। बाकी के वैल्यू यहाँ पे जो वाई दिखता है, वाई का मतलब क्या होता है, मैक्सिमम डिस्टेंस फ्रॉम न्यूट्रल एक्सिस, मैक्सिमम डिस्टेंस ऑफ एक्सट्रीम फाइबर फ्रॉम द न्यूट्रल एक्सिस। अब इस केस में हम वाई वाई सी भी कह सकते हैं अगर हमको बेंडिंग स्ट्रेस इन कॉम्प्रेशन निकालना है तो, या टेंसाइल का लेंगे हम जब हमको बेंडिंग स्ट्रेस इन टेंसाइल में निकालना है तो। तो याद रखिए यही फॉर्मूला हमें यूज़ करना है। अब यहाँ पे इस केस में क्या होता है कि y बार का मतलब क्या होता है, वाई टी। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे इस केस में डायग्राम के अंदर अगर थोड़ा सा हम देखेंगे तो यहाँ पे क्या होता है, ये न्यूट्रल एक्सिस के जो नीचे वाला पार्ट होता है वो टेंशन में होता है और ये वाला पार्ट जो होता है कॉम्प्रेशन में होता है, क्योंकि यहाँ पे कंडीशन सिंपली सपोर्टेड बीम की दी है, ठीक है। तो सिंपली सपोर्टेड बीम के अंदर न्यूट्रल एक्सिस के अबव वाला पार्ट कॉम्प्रेशन जोन में होता है और न्यूट्रल एक्सिस के बिलो वाला पार्ट टेंशन जोन में होता है। तो यहाँ पे ये वाला डिस्टेंस होगा वाई टी और ये वाला डिस्टेंस होगा वाई सी, ठीक है। तो यहाँ पे डायग्रामेटिकली क्या होता है, न्यूट्रल एक्सिस के नीचे वाला पार्ट वाई बार ही है तो वाई बार इज इक्वल टू वाई टी होगा, और टोटल कैपिटल डी में से अगर हमने कैपिटल डी में से हमने वाई बार माइनस किया तो यहाँ पे हमें क्या होगा, वाई सी मिल जाएगा। तो ये डायग्रामेटिकली हमने जान लिया, तो थोड़ा सा थेरोटिकली भी हमको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, दैट इज़ वाई बार इज इक्वल टू वाई टी 51.43 mm। देयरफॉर टेंसाइल स्ट्रेस इन बीम बिकम्स, वही फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे, एम अपॉन आई एक्स एक्स इज इक्वल टू सिग्मा टी अपॉन वाई टी, ठीक है। तो वाई टी की कीमत यहाँ पे लिखी, आई एक्स एक्स हमें पता है, और सिग्मा टी बिकम्स, पुट द वैल्यूज इन द फॉर्मूला एंड यू विल गेट द वैल्यूज इन न्यूटन पर एम एम स्क्वेयर, दैट इज द सिग्मा टी बिकम्स 261.01 न्यूटन पर एम एम स्क्वेयर, ठीक है। नाउ वाई सी बिकम्स, अब हमने देखा कि वाई सी की वैल्यू किस तरह से फाइंड आउट किया हमने, डी माइनस वाई बार, तो वैल्यूज पुटअप किया, वाई सी की वैल्यू मिल जाएगी। देयरफॉर कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस इन बीम बिकम्स, वही फॉर्मूला, बस यहाँ पे हम चेंज क्या किया, सिग्मा सी अपॉन वाई सी, फिर से कन्वर्ट किया सिग्मा सी को एम इन टू वाई सी अपॉन आई एक्स एक्स, जो भी वैल्यूज थे वहाँ पे पुटअप किए और यहाँ पे हमने फाइंड आउट किया बेंडिंग स्ट्रेस इन कॉम्प्रेशन, ठीक है। तो यहाँ पे समरी हमने निकाली है, सिग्मा सी की वैल्यू, सिग्मा टी की वैल्यू। अब लास्ट में हमें क्या करना होता है, बेंडिंग स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम निकालना होता है, तो जो दी हुई डायग्राम है उसको निकाल लो, न्यूट्रल एक्सिस से डिवाइड करो, ऊपर वाला जोन कॉम्प्रेशन में, नीचे वाला जोन टेंशन में, और यहाँ पे एक बेसलाइन ड्रॉ करना है, ये वाला पार्ट जो है अपर वाला पार्ट राइट हैंड साइड में दिखाना है, और यहाँ पे आप सिग्मा सी की वैल्यू लिखना है। तो ये हो गई बेंडिंग स्ट्रेस की वैल्यू, और यहाँ पे नीचे वाले पार्ट में सिग्मा टी की वैल्यू निकालना है, ये वाली पॉइंट होगा, ये वाला हो गया मैक्सिमम बेंडिंग, मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस, ठीक है। तो ये मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस इन कॉम्प्रेशन यहाँ पे हो गया, और ये मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस बेंडिंग में हुआ यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरह से आप सिग्मा सी या सिग्मा टी की वैल्यू हर एक जोन में निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे कैंटिलीवर बीम दिया होता तो अपर पार्ट में टेंशन जोन होता है और लोअर पार्ट में कॉम्प्रेसिव जोन होता है, इतना ही थोड़ा सा फर्क होता है, ठीक है। आई होप ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। अगर कुछ डाउट्स हो तो कमेंट्स में पूछिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करिएगा, वीडियो लाइक, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, और अगर ऐसे ही वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, नए अपडेट्स के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।